कैसे आप वंडरशेयर फिल्मोरा में अपनी फ्रेम को फ्रीज कर सकते हैं, उसे स्टॉप कर सकते हैं, या फिर कैसे आप वीडियो में मोशंस को ऐड कर सकते हैं। 3D इफेक्ट क्या है, ऑटो एनहेंस क्या है टाइपराइटर इफेक्ट, और कैसे आप टाइपराइटर इफेक्ट को यूज कर सकते हैं। अगर आप फिल्मोरा में यह जानना चाहते हैं तो आप लास्ट तक हमारी इस वीडियो को जरूर देखें। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आप देख रहे हैं साइबर बाबा यूट्यूब चैनल। ओके गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम यूज़ कर रहे हैं फिल्मोरा 9। अगर अभी तक आपने अपने फिल्मोरा को अपग्रेड नहीं किया है तो आप इसे अपग्रेड ज़रूर करें, क्योंकि जो फिल्मोरा 9 है यहाँ पर आपको थोड़े एडवांस टूल मिल जाते हैं। सबसे पहले हम करते हैं वीडियो को इंपोर्ट। यहाँ से हम किसी एक वीडियो को उठाते हैं और यहाँ से हम इसे ट्रैक पर लाते हैं। अब सबसे पहले हम जिस पॉइंट पर बात करेंगे वह है फ्रीज फ्रेम। आज की डेट में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, क्योंकि अगर आप लंबे समय तक किसी भी टॉपिक पर बात कर रहे हैं, हो सकता है कि आपकी वीडियो शॉर्ट हो। जैसे कि हम यहाँ से इस वीडियो को प्ले करते हैं। अब यहाँ पर हमको फ्रेम को फ्रीज करना है, क्योंकि हमें लंबे समय तक इस पर डिस्कशन करना है। सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ से आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऐड फ्रीज फ्रेम। आप Alt+F को यूज़ करके भी इसे यूज़ कर सकते हैं। सिंपली आप क्लिक करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा फ्रेम फ्रीज हो चुका है। हम सिंपली इसे प्ले करते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं यह हमारा फ्रेम टोटली फ्रीज हो चुका है। अब आप इस फ्रीज फ्रेम में इफेक्ट को भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर इफेक्ट यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे आपको बहुत सारे इफेक्ट्स मिल चुके हैं, आप ऑलरेडी ने यूज़ भी कर चुके हैं। जैसे कि यहाँ पर हम बैड टीवी सिग्नल को यूज़ करते हैं और यहाँ से हम वीडियो को प्ले करते हैं, तो कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको इफेक्ट देखने में जाता है। यूज़फुल है, आप इसे ज़रूर यूज़ करें। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि है ऑटो एनहेंस। अगर आप फिल्मोरा 9 यूज़ कर रहे हैं, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ऑटो एनहेंस को ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि यह बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है फिल्मोरा 9 पर। सिंपली आप करें डबल क्लिक, यहाँ पर आप देखेंगे ऑटो एनहेंस का आपको एक ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पिक्चर क्वालिटी है, यहाँ पर जो कलर है यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब हम इसे सीधा यहाँ से सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पिक्चर का डिफरेंस। यहाँ पर आपको क्लियरली जो क्वालिटी है वह इम्प्रूव होती नज़र आएगी। बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। मैं इसे पर्सनल यूज़ करता हूँ और आपको भी सजेस्ट करूँगा कि अगर आपकी क्वालिटी थोड़ी सी कम है, आप उसे थोड़ा सा और इम्प्रूव करना चाहते हैं, ऑटो एनहेंस को जरूर यूज़ करें। साथ ही साथ यहाँ पर आपको अमाउंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहें तो इसे और भी ज़्यादा परसेंटेज सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से हम सिलेक्ट करते हैं इसे 0 पर और यहाँ से हम इसे 100 पर सिलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर आप क्लियरिटी चेक कर सकते हैं। हो सकता है कि वीडियो के माध्यम से आपको डिफरेंस क्लियर समझ में ना आए, बट एक बार आप इसे ज़रूर यूज़ करें। बढ़ेंगे हम अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, जो कि है मोशन। सिंपली आपको करना क्या है, आपको वीडियो फाइल पर डबल क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे आपको 4 ऑप्शन दिख जाते हैं, वीडियो, ऑडियो, कलर और मोशन। हम यहाँ से इस मोशन पर क्लिक करते हैं। पहले हम वीडियो को प्ले करते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कोई भी इफेक्ट नहीं है, कोई भी मोशन नहीं है। हम इसे फिर से स्टार्टिंग से करते हैं और यहाँ से हम किसी भी मोशन को डबल क्लिक कर अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर फाइनली हमारी मोशन ऐड हो चुकी है। हम इसे फिर से एक बार प्ले करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको यह मोशन इफेक्ट देखने मिल जाता है। अगर आप इसकी स्पीड को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं, सिंपली आप वीडियो को स्प्लिट कर इसकी स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बढ़ेंगे हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि है टाइपराइटर इफेक्ट। आज की डेट में आपने देखा होगा कि बहुत सारे क्रिएटर्स ऐसे भी हैं जो कि वॉइस ओवर करते हैं और अपनी वीडियो को थोड़ा सा एडवांस बनाने के लिए, या फिर अगर हम बात करें एजुकेशन से रिलेटेड, अगर आपका एजुकेशन से रिलेटेड कोई भी चैनल है, या फिर आप जॉब पोस्टिंग वगैरह या फिर किसी भी प्रकार से एजुकेशन को डिस्क्राइब करते हैं अपने चैनल के माध्यम से, तो टाइपराइटर इफेक्ट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। अब इस टाइपराइटर इफेक्ट को कैसे यूज़ करना है उसकी हम बात करेंगे इस वीडियो में। सिंपली यहाँ पर हमने इस इमेज को सेलेक्ट किया, हम इसे लेयर पर लाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी इमेज लेयर पर आ चुकी है। इसके बाद आपको करना क्या है, सिंपली आपको जाना है टाइटल्स पर। यहाँ पर आप डबल क्लिक करें, यहाँ से हम किसी भी एक सब टाइटल को सिलेक्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम इस टाइटल को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको यह टेक्स्ट देखने में जाता है। हम इसे प्ले करते हैं तो अब यहाँ पर आप देख सकेंगे आपको बिल्कुल सिंपल टेक्स्ट देखने में जा रहा है। अब हम करेंगे इसमें टाइपराइटर इफेक्ट को ऐड। सिंपली आप सबटाइटल पर डबल क्लिक करें
कुछ इस तरह से आपके सामने एक इंटरफेस खुल जाता है। यहाँ से आपको जाना है एनिमेशन पर। सिंपली आप एनिमेशन पर क्लिक करें और यहाँ से आप देखेंगे आपको जो थर्ड ऑप्शन मिल जाता है वह मिल जाता है आपको टाइपराइटर। और भी अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे अप इंसर्ट, रैंडम और भी इस तरह से बहुत सारे आपको एनिमेशन मिल जाते हैं। बट आज की इस वीडियो में हम यूज़ करने वाले हैं टाइपराइटर को। सिंपली यहाँ से हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल हम इस टेक्स्ट में यूज़ करना चाहते हैं टाइपराइटर इफेक्ट को, और यहाँ से हम सिंपली क्लिक करेंगे टाइपराइटर पर, डबल क्लिक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टाइपराइटर इफेक्ट हमारी वीडियो में ऐड हो चुका है। अब आप चाहें तो आप इसकी साइज़ को इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ 30 पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारा टेक्स्ट शो हो रहा है। फाइनली हम वीडियो को प्ले करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको टाइपराइटर इफेक्ट शो हो रहा है। अब बात करेंगे हम साउंड की। सिंपली आपको करना क्या है, गूगल पर आपको जाना है और आपको डाउनलोड करना है टाइपराइटर साउंड। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस साउंड को ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है। हम इसे इंपोर्ट करते हैं। यहाँ पर हमारा साउंड आ चुका है। हम इसे लेयर पर लेकर आते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा साउंड लेयर पर आ चुका है। अब हम करते हैं हमारी इस वीडियो को प्ले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको टाइपराइटर इफेक्ट देखने मिल जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इसे यूज़ करें। इसके अलावा भी अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर आप कलर को भी एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से टेक्स्ट के फ़ॉन्ट को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको मल्टीपल फ़ॉन्ट्स भी मिल जाते हैं। तो यह सिर्फ एक एग्जाम्पल था, बट आप इसे प्रोफेशनल तरीके से भी कर सकते हैं। बात करेंगे हम अपनी वीडियो के नेक्स्ट और लास्ट एलिमेंट की तरफ, जो कि है 3D लट। अब आपको इसे कैसे यूज़ करना है, सिंपली आपको करना है अपनी वीडियो फाइल पर डबल क्लिक। वीडियो पर जाने के बाद सिंपली यहाँ से आपको जाना है कलर्स पर। सिंपली आप इसे स्क्रॉल करें तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है 3D। सिंपली यहाँ से आपको इसे टिक करना है। अब यहाँ पर आपको मिल जाते हैं मल्टीपल कलर्स। यहाँ पर आपको कुछ सिलेक्टेड कलर्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ से हम सिलेक्ट करते हैं ब्लैक एंड वाइट फिल्म। सिंपली हम इसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल हमारी वीडियो का इफेक्ट चेंज हो चुका है। अगर हम बात करें बैटमैन की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको कलर देखने मिल जाता है। अगर हम बात करें गॉड की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको कलर कॉम्बिनेशन देखने मिल जाता है। आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार इसे ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपकी वीडियो की क्वालिटी और क्लियरिटी दोनों ही बदल जाती है। उम्मीद करता हूँ आपको हमारे इफेक्ट कुछ टिप्स पसंद आई होंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप फिल्मोरा पर और भी इफेक्ट देखना चाहते हैं या फिर सीखना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए #cyberBaba।